देते हैं। अस्सलाम वालेकुम भैया बुजुर्ग। अस्सलामुअलैकुम, क्या चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक और खैरियत से होंगे। अभी तो जो है ना, मैं सुबह सुबह इधर मंजे पे बैठा हूँ। यहाँ पर ये देखें, दादू का इंतज़ार कर रहा हूँ। अंदर दादू रोटी शोटी खा रहे हैं। मैंने कहा इधर इंतज़ार कर लेता हूँ उनका। उस तरफ जानवर खड़े हैं। उन जानवर का जो है ना, आपको पता है क्या, सुबह सुबह दूध निकालना होता है। A few moments later. वो खाता है, ऐसा हो रहा है। ऐसा ना बाहर के चला गया। जो इधर से आ ओ मारे उठकर अच्छा पीछे नौकर देते हैं। नौकर आराम कर पड़ो। अस्सलाम वालेकुम भैया बुजुर्ग। काल कहना बैठा काल काट के क्या मोबाइल बंद की दे जा तू जा मेरे काट अच्छा वाह, टाप इतना पहुँचेगा। कौन नहीं पता अच्छा, आपड़ी गाँव नहीं तक टाइम ही थी वैसे तो चलती मेल क्या नहीं गाना टाइम थी वैसे मैं खुद रोज़ था या वच्छे भी बिला खड़े आज कवड़ी जा खड़े तीया भी भैया आज तांग की थी अगुआ तो थोड़ा बसी पिछा आराम करते खड़ो क्योंकि गाँव लुध डंडे सको समझो जल्दी जोर लाते काट ये होने यार ये तो काम खराब है क्या करेंगे। रखे यार एक पूछ बात देश चाहा वो चल दिए साला मुतराना वाला नमाज को नहीं ज़्यादा मसला क्या नहीं। धांधी बच्ची
मोटरसाइकिल किक मार मोटरसाइकिल चलवा लो खड़े चलो वालों सारे